रहीम अस्सलामुअलैकुम वियर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। वियर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। वियर्स, आज मैं आपको कोरिज़ोल होपिंग कफ सिरप का मुकम्मल रिव्यू दूंगा, जो काली खांसी, बलगमी खांसी और सांस की तकलीफ़ के लिए बहुत ही मुफीद सिरप है। कोरिज़ोल कफ सिरप किन कंडीशन में इस्तेमाल किया जाता है, इसके फ़ायदे और नुकसानात क्या हैं, इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या हैं, ये सब कुछ मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। भैया, सबसे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा चैनल मेडिकोज इन्फो सब्सक्राइब करें। यस, बात करते हैं कोरिज़ोल सिरप की पैकेजिंग की, तो इसके एक पैक में 60 ml सिरप होता है और इसकी कीमत 80 रुपये है। ये करशी कंपनी के प्रोडक्ट है, जो बहुत ही अच्छी कंपनी है। ये किसी भी मेडिकल स्टोर और फार्मेसी स्टोर से आसानी से मिल जाता है। वियर्स, बात करते हैं कोरिज़ोल सिरप की फार्मूलेशन की, तो इसकी फार्मूलेशन में वास्का, खसकाश, एफिड्रा, हिनबिन, लिकोराइस, यूकलिप्टस ऑयल, चेरी ऑयल और पेपरमेंट शामिल होता है। ये नेचुरल इंग्रेडिएंट हर्बल प्रोडक्ट है। वियर्स, बात करते हैं कोरिज़ोल सिरप का सही तरीका इस्तेमाल और खुराक की, तो कोरिज़ोल सिरप छोटे बच्चे जिनकी उम्र 2 साल से लेकर 7 साल तक है, दिन में आधा चाय का चमचा 3 बार इस्तेमाल करें और 7 साल से 15 साल तक के बच्चे 1 चाय का चमचा दिन में 3 बार इस्तेमाल करें और बड़ों के लिए 2 चाय के चमचे दिन में 3 बार इस्तेमाल करें, यानी कि 2 चम्मच सुबह, 2 चम्मच दोपहर, 2 चम्मच शाम इस्तेमाल करें, या आप अपनी कंडीशन या डॉक्टर की हदायत के मुताबिक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वियर्स, बात करते हैं कोरिज़ोल सिरप को किन कंडीशन में इस्तेमाल किया जाता है और इसके फ़ायदे क्या हैं। कोरिज़ोल सिरप का मेन इस्तेमाल बलगमी खांसी के लिए है। ऐसे लोग जिनको बलगमी खांसी है, कोरिज़ोल सिरप के इस्तेमाल से आपकी बलगम ख़त्म हो जाएगी और आपके फेफड़ों की एयरवेज़ खुल जाएंगी और आपकी बलगमी खांसी ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा अगर किसी को खुश्क खांसी है, तो खुश्क खांसी में भी कोरिज़ोल सिरप बहुत ही मुफीद है। ऐसे लोग जिनको सांस लेने में दुश्वारी होती है, कोरिज़ोल सिरप बोरोनोकाइटिस के लिए बहुत ही मुफीद है। सांस की तकलीफ बोरोनोकाई में इन्फ्लेमेशन या बलगम के जम जाने की वजह से होती है। कोरिज़ोल सिरप बोरोनोकाई की इन्फ्लेमेशन को ख़त्म करती है और बलगम को खारिज करती है, जिसकी वजह से सांस लेने में दुश्वारी ख़त्म हो जाती है। इसके अलावा अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, यानी कि आपके फेफड़ों की नाली में कोई भी इन्फेक्शन हो जाए, तो इस कंडीशन में भी कोरिज़ोल सिरप बहुत ही मुफीद है। इसके अलावा होपिंग कफ, यानी कि अगर किसी को काली खांसी है और शदीद किस्म की खांसी है, तो इस कंडीशन में भी कोरिज़ोल सिरप बहुत ही मुफीद है। इसके अलावा अगर किसी को दमा की शिकायत है या दमा की बीमारी है, तो इस कंडीशन में भी कोरिज़ोल सिरप बहुत ही मुफीद है। इन शॉर्ट, कोरिज़ोल सिरप सांस की दुश्वारी को ख़त्म करती है, बलगमी खांसी के लिए, खुश्क खांसी के लिए और काली खांसी के लिए बहुत ही मुफीद सिरप है। वियर्स, बात करते हैं कोरिज़ोल सिरप के नुकसानात की, तो कोरिज़ोल सिरप के कोई नुकसानात नहीं है। ये सेफ़ टू यूज़ है। ये नेचुरल इंग्रेडिएंट हर्बल प्रोडक्ट से बना होता है, मगर इसकी ओवरडोज लेने से आपको कुछ मामूली से नुकसानात हो सकते हैं, जैसा कि आपको बदहज़मी हो सकती है, आपको न्यूज़िया हो सकता है, आपको वोमिटिंग हो सकती है। वियर्स, बात करते हैं कोरिज़ोल सिरप के कॉन्ट्रा इंडिकेशन की, तो ऐसे अफराद जिनको कोरिज़ोल सिरप के कोई किसी भी अज्जा से किसी भी किस्म की कोई भी एलर्जी है, कोरिज़ोल सिरप हरगज़ इस्तेमाल ना करें और छोटे बच्चे जिनकी उम्र 2 साल से कम है, इनको कोरिज़ोल सिरप हरगज़ इस्तेमाल ना करवाएं। वियर्स, ये था कोरिज़ोल सिरप का मुकम्मल रिव्यू। उम्मीद करता हूँ मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी। मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें और मेडिसन के मतलब इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरा चैनल मेडिकोज इन्फो सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।